Children, today we are going to start block 13 of English, that is Vidur's Secret. This is the realistic fiction written by Kavita Mandana. Keywords of this block are gasped. Gasped means G-A-S-P-E-D. Gasped means took a deep breath with one's mouth open to express surprise. Jab एकदम अपना मुंह खुल जाता है ना सरप्राइज में, दैट इज गैस्प्ड. ग्लिसनिंग, जी एल आई एस टी ई एन आई एन जी. ग्लिसनिंग मीन्स शाइनिंग, जो चीज़ चमकी. द लेक ग्लिसन्ड इन द मूनलाइट मीन्स कोई भी चीज़ शाइन करना इज ग्लिसनिंग. लर्ड, एल यू आर ई डी, लर्ड मीन्स ट्रिक्ड इन टू गोइंग समवेयर. Next, mystery, M-Y-S-T-R-Y, mystery means a thing or a person that is strange and difficult to understand. Means इसको समझने में परेशानी हो, difficulty हो, that is mystery. Rumors, rumors means होती हैं अफवाहें. जैसे हम कोई उनका बेस नहीं होता बट हम बोलते हैं like stories that people talk about but are not always true. वो सही नहीं होती. Terrified, T-E-R-R-I-F-I-E-D, terrified means felt extremely afraid. बहुत जोर से डरना. Okay, so now all of you open your exit book, page number 67, that is Vidur's secret. The road into the tea. All of you put your finger where I am reading, then only you can understand better. The road into the tea estate got worse and worse. Tea estate, जहाँ पर tea उगती है, चाय, उस जगह की ये स्टोरी है कि वो एक तो slanting होते हैं पहाड़ों पर, tea उगता है, तो वहाँ की जो condition है उसको poet ने explain किया है कि कैसी वहाँ के roads वगैरह हैं, वहाँ पर लोग जो रहते हैं किस तरह वहाँ पर रहते हैं. The road into the tea estate got worse and worse. Worse here means एकदम bad condition है उनकी. By the time visitors drove up to the house, they would be holding on the window frames or the dashboards to keep themselves that rattling right off the seats of their jeep. Means road पर जब वो jeep वगैरह चलती है तो जो अंदर passengers बैठते हैं वो एकदम window को पकड़ते हैं कि tight होकर बैठते हैं अपने आप को safe रखने के लिए, then only they can travel. वहाँ के roads बहुत ही ज़्यादा ख़राब हैं. Yes, it would have to be a four-wheel drive jeep because no other car could travel on that road. वहाँ पर कार के अलावा on roads पर कोई चीज़ और नहीं चल सकती. Everyone who visited Vidur and his family at Kadimalai State gasped at how beautiful it was. मतलब कंपेयर किया जाए तो वो roads वगैरह ऐसे हैं but वहाँ की जो location है वहाँ पर वो बहुत ही beautiful है. But after one night, it was in the lonely bungalow, nesting in a valley surrounded by the tea bushes on one side and the forest on the other. लेकिन वो एकदम वहाँ lonely area है और वहाँ एक side forest भी है. They usually wanted to pack their bags and leave. वो इतना डरावना हो जाता है एकदम वहाँ lonely means एकदम सुनसान कि ज़्यादा वहाँ पर लोग रह नहीं पाते. There was no television at night and most city kids found the sounds of the forest frightening. कि वहाँ पर टीवी वगैरह तो होता नहीं है तो वहाँ पर एकदम शांति सन्नाटे में व्हाट वाज दैट हाउलिंग. हाउलिंग कहते हैं जानवरों के आवाज़ों को. तो अब टीवी वगैरह नहीं होगी तो हमें सब जो आसपास होता है फॉरेस्ट है वहाँ पर नेचुरली वाइल्ड एनिमल्स भी होंगे तो उनकी आवाज़ें वहाँ पर गूंजती हैं और लोग उनसे डरते हैं, अफ्रेड, फ्राइटन होते हैं. दे गॉट पैनिक, हडल टुगेदर अंडर थिक ब्लैंकेट्स, और वो ब्लैंकेट के अंदर डर के मारे छुप जाते हैं. It didn't help that when they woke up in the morning and went into the garden, Vidur would point the various droppings and plants, pelts on the lawn. कि in the picture you can see कि means road पे उनको जब वो सुबह उठ के देखते हैं तो वहाँ पर कुछ निशान होते हैं, कुछ droppings होती हैं. Sometimes animals leave their skins and all. तो वो वहाँ पर वहाँ lawn में उनको दिखते थे. The bison had been here last night. कि रात को यहाँ bison आया था. He would tell a large cousin from Bombay, or that looked like a dropping of a panther. कि क्या लग रहा है बिसन आया था कि पैंथर के ड्रॉपिंग्स हैं. Words like that could turn tough cousins
into meek mice who only wanted to stay indoors. मतलब ये सब चीज़ें जो हैं, पैंथर का आना, ये सब चीज़ें जो हैं उन बच्चों को डरा देती थी. विदुर न्यू ऑफ नो अदर होम, ही हैड लिव्ड ऑल हिज ईयर्स इन कैडामलाई. विदुर तो वहीं का रहता था, हमें शुरू से वहीं रहता था. लविंग द साइट्स एंड साउंड्स ऑफ द फॉरेस्ट बिहाइंड द हाउस दैट वेंट ऑल द वे अप एंड ओवर द हिल. तो वो वहाँ रहता था, उसको वहाँ की आवाज़ें, वहाँ जो भी था वो उसे हैबिचुअल था, इसलिए उसे किसी चीज़ का डर नहीं लगता था. ही वुड बीन ऑक्यूपाइंग देयर लास्ट वीक एंड ही न्यू दैट ऑफन पैंथर्स वर साइलेंटली पास्ट हिज हाउस इन द नाइट. उसको मालूम था कि वहाँ पॉर्क्यूपाइन गया होगा या पैंथर्स रात को आए होंगे, बिकॉज इट वॉज फॉरेस्ट एरिया, वहाँ पर एनिमल्स निकलते हैं और वो रात को ही घूमते हैं. स्पेशली ऑन डेज वेन द कुक हैड मेड मटन फ्राई, ही हैड बिलीव दैट हिज फैमिली लिव्ड हैप्पीली इन द कंपनी ऑफ एनिमल्स. कि जिस दिन हमारे यहाँ मटन बनता है तो अब नेचुरली एनिमल्स को नॉनवेज वगैरह ये सब पसंद होता है, तो उसकी स्मेल से कोई ना कोई जानवर एनिमल तो वहाँ आया ही होगा. बट ही बिलीव्ड कि हम एनिमल्स के बीच में वो वहाँ पर लिव्ड हैप्पीली, वहाँ खुशी खुशी रहता था. बट दैट वॉज ओनली टिल बूची द लासा एप्सो पपी. एक उसका पपी है, इसका ब्रांड है, उसका नाम किस ब्रीड का है वो हासा एप्सो, उसका एक पपी है बूची जिसका नाम है, मूव्ड इनटू द हाउस. विदुर वरीड दैट बूची वुड स्नीक ऑफ इनटू द फॉरेस्ट एंड गेट अ पॉर्क्यूपाइन क्विल इन हिज आई. कि वो चला जाएगा बाहर तो वो फॉरेस्ट में कहीं पॉर्क्यूपाइन क्विल में उसकी आँख में न चला जाए. पॉर्क्यूपाइन क्विल होता है उसका पंख, ठीक है, इसकी आँखों में न चला जाए. ही वॉज टेरिफाइड दैट द एवर हंग्री डॉग वुड किल वन ऑफ द रैबिट्स और स्क्विरल दैट लिव्ड सो हैप्पीली. कि ये जो है डॉग्स जो हैं वो किसी भी चीज़ छोटी छोटी जो एनिमल्स को किल कर सकता है, जो यहाँ पर एनिमल्स हैप्पीली यहाँ रहते हैं अराउंड द वेजिटेबल गार्डन. ही वॉज एब्सोल्यूटली फिल्ड विद टेरर व्हेन र्यूमर्स स्प्रेड दैट द ब्लैक पैंथर हैड मूव्ड इनटू द वैली. कि र्यूमर्स भी थे वहाँ पर, अफवाहें, कि ब्लैक पैंथर जो है वो वहाँ वैली में घूमता रहता है, तो वो नहीं चाहता था कि उसका बूची जो है, पपी जो है, बाहर घूमे. ऑफन व्हेन दीज एनिमल्स बिकेम ओल्ड एंड वर हंग्री दे मूव्ड क्लोजर टू द एस्टेट फीडिंग ऑफ डॉग्स. कि जो एनिमल्स जो हैं वो ओल्ड हो जाते हैं, हंग्री होते हैं, तो वो एस्टेट बाहर आ जाते हैं और फीडिंग ऑफ डॉग्स. इन फैक्ट मैनी पीपल कॉल देम डॉग पैंथर्स. फीडिंग ऑफ डॉग मीन्स डॉग्स का खेलना, तो उनको क्या कहा जाता था, कुछ लोग कहते थे डॉग पैंथर्स. जो पैंथर्स डॉग्स के साथ खेलते थे उनको डॉग पैंथर्स कहते थे. हाउ वॉज ही टू कीप एन आई ऑन द वाइल्ड एंड एडवेंचरस बूची. कि इसके ऊपर कैसे नज़र रखी जाए. एडवेंचरस यानी इसको घूमना फिरना अच्छा लगता है. यू कैन सी इन द पिक्चर कैसे एकदम नटखट सा पपी है, तो वो कैसे वो सोचता है विदुर कि इसके ऊपर थोड़ी नज़र रखी जाए. विथ अ पैंथर इन द वैली बूची वॉज नॉट अ काइंड ऑफ डॉग दैट वुड बी हैप्पी बींग टाइड अप और कैप्ट इनडोर्स. कि वो बूची ऐसा पपी था जिसको हम बंद करके या बांध के घर के अंदर नहीं रख सकते थे. डेज पास्ड एंड द टी प्लकर्स हु वॉक्ड पास्ट ऑन देयर वे होम ऑलवेज हैड रिपोर्ट अबाउट द पैंथर. कि जो वहाँ टी एस्टेट में लोग काम करते थे वो वहाँ बताते थे कि यहाँ पर आसपास पैंथर है. इट हैड बीन सीन नियर द वर्कशॉप द प्रीवियस नाइट. इट वॉज हर्ड वेम्परिंग नियर द कैटल शेड ऑफ द स्कूल हेड मास्टर. येट नो डॉग्स डिसअपियर्ड नॉट वर एनी कैटल अटैक्ड. दैट वॉज अ मिस्ट्री. कि लोग कहते थे वहाँ पर एक पैंथर है, लेकिन किसी ने ऐसी कंप्लेंट नहीं करी कि किसी का डॉग मिस हुआ या किसी का एनिमल मिस हुआ, किसी को लेकर गए हैं. ये एक अलग तरह की मिस्ट्री थी. वन मॉर्निंग आफ्टर ब्रेकफास्ट विदुर टुक हिज हॉट कप ऑफ मिल्क आउट इन द गार्डन. एक दिन क्या हुआ, सुबह में वो ब्रेकफास्ट करने के बाद हॉट कप ऑफ मिल्क, दूध का एक कप, मिल्क का कप लेके गार्डन में गया. ही लाइक्ड सिटिंग ऑन अ लोअर ब्रांचेस ऑफ द पाइन ट्री बाय द किचन. He could hear Poochie yapping away excitedly. That clever puppy had probably got the cook to come out and play with him or to give him a big bone. Means वहाँ पर वो कुछ मिल्क पी रहा है. आप देखो कि वो कैसे खेल रहा है वहाँ पर पपी. But when Vidur turned the corner of the house, there was no cook in sight. किसको लगा किसके साथ खेल रहा है वो, बट उसे कुछ दिखाई नहीं दिया. Poochie seemed to be playing on the grass with another puppy. उसको क्या लगा कि वो किसी और पपी के साथ खेल रहा है, अ ब्लैक वन. पिक्चर में देखो किसी ब्लैक पपी के जैसा उसको दिख रहा है. एज विदुर स्टेप्ड क्लोजर ही वंडर्ड हूज पप दैट वॉज. वो वंडर्ड आश्चर्य हुआ कि ये पप किसका है ब्लैक वाला.
एंड इन इंस्टेंट ही न्यू, और पता चल गया अचानक से उसको कि वो क्या है. दिस वॉज नो पब, इट वॉज अ पैंथर कब. वो पब नहीं था, डॉगी नहीं था, वो पैंथर कब था, पैंथर का बच्चा, जस्ट अ फ्यू वीक्स ओल्ड एंड अबाउट एज स्मॉल एज बूची. वो भी बिल्कुल छोटा सा बूची के बराबर का था. इमीडिएटली विदु रियलाइज दैट द ब्लैक पैंथर प्रॉलिंग अबाउट द एस्टेट वॉज नॉट लुकिंग फॉर फूड, इट वॉज अ मदर सर्चिंग फॉर हर मदर मिसिंग कब. कि उसको किसी ने बताया था आसपास यहाँ पैंथर घूमता है, तो वो किसी फूड के लिए नहीं घूम रहा था, वो पैंथर जो था मदर था. ये जो कब पप जो इस बूची के पास छोटा सा पैंथर कब है ना, उसकी मम्मा थी. वाइल द एंड देयर हियर वॉज अ कब हैप्पीली प्लेइंग विद बूची, वो भी उसके साथ खेल रहा है, दोनों जन अच्छे से मिक्स होकर खेल रहे हैं. वाइल इट्स मदर कॉम्ब द हिल्स एंड फॉरेस्ट स्टिक विद फियर लुकिंग फॉर इट. अब वो उसका बेबी था पैंथर का, वो तो मम्मा तो ढूंढेगी ना उसको अच्छे से, तो वो भी कहीं ना कहीं उसको ढूंढ रही थी. फॉर अ मोमेंट विदुर स्टॉप एंड जस्ट वॉच द टू, वॉट एन एडोरेबल साइट दे मेड, अ क्रीमी फरी एप्सो टम्बलिंग ओवर अ जेट ब्लैक ग्लिसनिंग पैंथर का. अब क्या उसने सीन देखा, अब इतने छोटे से हैं तो उनको थोड़ी मालूम है कि तुम पप्पी हो मैं पैंथर हूँ और ये है, हम लोग को फाइट करना चाहिए. दोनों बहुत ही अच्छे से खेल रहे हैं. देन ही रियलाइज द डेंजर ऑफ द सिचुएशन. पहले तो उसको अच्छा लगा कि दोनों बहुत अच्छे से खेल रहे हैं, बट बाद में उसको डेंजर सिचुएशन भी लगी कि एनी हाउ मदर जो उनकी कब पैंथर है वो तो कहीं ना कहीं आ ही जाएगी उसको लेने ना, तो इट वॉज बी डेंजरस फॉर देम. इफ़ द कब वॉज हियर इट वुडन बी लॉन्ग बिफोर द मदर ट्रेस इट. विदुर न्यू दैट वेन इट केम टू प्रोटेक्टिंग देयर यंग पैंथर्स कुड बी डेंजरस. पैंथर तो डेंजरस होगा ही ना, अब वो अपने बच्चे को लेने के लिए, बेबी कब को लेने के लिए आएगी तो ये हमारे लिए डेंजरस होगा, इसके बूची के लिए डेंजरस होगा. ऑन द अदर हैंड इफ ही टुक बूची इन साइड द क्लोजर द डोर क्लोज द डोर द कब माइट वंडर्ड ऑफ एंड गेट लॉस्ट बाय अटैकिंग बाय सम अदर एनिमल. कि कोई और एनिमल इसको हार्म ना करे तो इसने उसको अंदर रख दिया था. एंड देन ही हिट अपॉन एन आइडिया. कि कुछ उसके दिमाग में आइडिया आता है. ही लर्ड बोथ द प्लेस ही लर्ड बोथ द प्लेमेट्स इन टू द गैराज. अब दोनों को लेके उसने कहाँ रख दिया, जाके गैराज में रख दिया. एंड विदाउट देयर रियलाइजिंग इट ही शट द ग्रिल्ड गेट्स ऑफ द गैराज एंड लॉक्ड इट. ये विदुर ने क्यों किया, ताकि कोई और एनिमल इनको हार्म ना कर सके. फ्रॉम द किचन ही गॉट अ कपल ऑफ सूप बोन्स एंड फ्लंग दैम ऑन द फ्लोर. कि उनको भूख लगी होगी तो उन्होंने विदुर ने उनको बोन्स भी खाने के लिए दिए. With that he chew on, it would take a long while or for other either puppy or panther cub to realize that they were trapped. कि उनको इतना बिजी कर दिया कि उनको एहसास ना हो कि वो दोनों को उसने अंदर बंद करके रखा है. This way the mother could still either hear, sniff or out or track her cub. At once she done that, Vidur could let the cub out without any risk to himself or Buchi. कि उसको मालूम था पैंथर तो ढूंढती आएगी मदर, तो उसने वहाँ पर उसको ग्रिल के पास रख दिया था ताकि वो न विदुर को न बूची को हार्म करे. दैट इवनिंग व्हाइल द फैमिली वॉज हैविंग टी लेट टी विदुर हर्ड अ शार्प बार्क ऑफ अ पैंथर. अब उसको पैंथर की आवाज़ आई शाम को विदुर को. हिज मदर वॉज रीडिंग द पेपर एंड हिज फादर वॉज रीडिंग द पेपर एंड द मदर वॉज ऑन द फोन. Neither of them noticed the panther's call. अब दोनों ने पापा मम्मा ने दोनों ने पैंथर की आवाज़ नहीं सुनी. He sneaked into the garden and stepped into the garage. Sure enough, there was a mother panther. वहाँ पर मदर पैंथर को पता चल गया था कि मेरा बेबी मेरा कब ये अंदर में है. Snuggling out of her cub, you know children, animals की smell जो sense होती है बहुत तेज़ होती है, तो मदर पैंथर ने अपने बच्चे को smell कर लिया था, ढूंढ लिया था वहाँ पर. Through the grills of the garage and बूची not wanting to let out, keeping offering his nose. अब वहाँ उसने क्या देखा कि वो बूची जो है मदर पैंथर के साथ उसका नोज ऐसे टच करके खेल रहे हैं. विद द पैंथर मदर डिड लिक अफेक्शनेटली. बहुत प्यार से उसको लिक कर रही है. साइलेंटली विदुर वेंट अप टू द ग्रिल गेट पिकिंग अप द बूची केयरफुली. ही ओपन द गेट जस्ट अ लिटिल बिट ओनली इनफ फॉर द कप टू स्क्वीज इन itself out and join its mother. तो उसने विदुर ने क्या स्मार्टली वर्क किया,
धीरे से बूची को उठाया और धीरे इतना ग्रिल खोला, गेट खोला, ताकि वो जो था पैंथर कब था धीरे से निकल के अपनी मम्मा के पास चला जाए। विद इन सेकेंड्स मदर एंड कब हैड डिसअपियर्ड थ्रू द हेज ऑफ द बॉटम ऑफ द गार्डन। कि धीरे से जैसे वो दोनों कब बाहर निकला, मम्मा ने बच्चे को उठाया और दोनों फॉरेस्ट की तरफ डिसअपियर हो गए, मीन्स बहुत दूर चले गए। विदुर नेवर टोल्ड एनीबडी अबाउट दिस। दैट पिक्चर ऑफ मदर एंड कब सम हाउ सीम्स मोर ब्यूटिफुल, इट कैप्ट अ सीक्रेट। तो विदुर ने कभी अब किसी को ये नहीं बताया कि ऐसे ऐसे हुआ था, और वो उसके द पिक्चर ऑफ मदर एंड कब सम हाउ सीम्ड मोर ब्यूटिफुल, कि वो कब की पिक्चर, कब और उसके जो जो हुआ उसके सीन्स जो हैं हमेशा उसके माइंड में रहे, और उसने उनको सीक्रेटली अपने पास रखा, कभी किसी को नहीं बताया। ओके चिल्ड्रन, वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी ना। रीड वंस अगेन फ्रॉम द स्टार्टिंग एंड अंडरलाइन द हार्ड वर्ड्स, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट्स मीनिंग एंड अंडरस्टैंड इट। ओके चिल्ड्रन।